ऑब्स्ट्रक्टिव कफ यानी बलगमी खांसी के लिए 10 बेहतरीन सिरप। नंबर 1 हेड्रालिन सिरप, नंबर 2 एडालिन सिरप, नंबर 3 सेरोलिन सिरप, नंबर 4 पल्मोनोल सिरप, नंबर 5 रेल्टस सिरप, नंबर 6 कोसोम ई सिरप, नंबर 7 पिरिटोन सिरप, नंबर 8 ब्रोनोकोल सिरप, नंबर 9 काफ्रेस सिरप, नंबर 10 ब्रोक्सोल सिरप। मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ के लिए हमारा यूट्यूब चैनल आशिक मेडिसिन इन्फो सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।